ਉੱਪਰ ਮੈਂ ਗਿਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਥੱਲੇ ਵੀ ਮਕਾਨ ਹੈ ਉੱਪਰ ਵੀ ਹੈ ਤੇ ਉੱਪਰ ਗਿਆ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਪੌੜੀ ਲੈਡਰ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਰਸਤਾ ਜਾਂਦਾ ਥੱਲੇ ਮਾੜਾ ਜਿਹਾ ਜਿਹੜਾ ਛੱਜਾ ਜਿਹਾ ਹੁੰਦਾ ਸਮਝ ਲਵੋ ਕਿ 4x3 ਦਾ ਕਮਰਾ ਜਾਂ 5x3 ਦਾ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਘਰ ਹੈਗਾ ਆ। ਮਨ ਬੜਾ ਦੁਖੀ ਹੋਇਆ ਕਿ ਮੈਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਇਹਨੂੰ ਸਮਝਾਵਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇੰਨਾ ਵੱਡਾ ਘਰ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਪੌੜੀਆਂ ਚੜ੍ਹਨ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਥੱਲੇ ਛੱਤੀ ਜੀ ਹੈਗੇ ਥੱਲੇ ਤੁਸੀਂ ਬਾਬਾ ਦਾ ਕਮਰਾ ਬਣਾਇਆ। ਤੇ ਮੇਰੀ ਪਿਆਰੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ, ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਇਸ ਨੂੰ ਪੂਰੀ ਤਵੱਜੋ ਦਵੋ ਤੁਸੀਂ। ਦਾਸ ਥਾਈਲੈਂਡ ਇੱਕ ਗੁਰਮੁਖ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਿਆ, ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਕਮਰਾ, ਸੋਹਣੇ ਦੀ ਪਾਲਕੀ। ਔਰ ਮੈਂ ਪੁੱਛਿਆ ਵੀਰ ਜੀ ਪਾਲਕੀ ਨੂੰ ਕਿੰਨੇ ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ, ਨਵੀਂ ਹੈ, ਬਿਲਕੁਲ ਚਮਕਦੀ ਪਈ ਹੈਗੀ ਆ, ਮੈਂ ਰੱਖਿਆ ਤੁਸੀਂ ਨਵੀਂ ਲਈ ਹੋਣੀ। ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਗੌਰੀ ਸਾਹਿਬ ਜੀ, 8-9 ਸਾਲ ਪੁਰਾਣੀ ਹੈ। ਇੰਨੀ ਸ਼ਰਧਾ ਥਾਈਲੈਂਡ ਸਿੰਘ ਸੰਘਾਪੁਰ ਦੇ ਸਿੰਘ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਪਰ ਜਦੋਂ ਸਾਡੇ ਜੈਸੇ ਜਗਿਆਸੂ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਅੰਦਰ ਸਾਡੇ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਕਮਰਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦੇ ਲਈ, ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦਾ ਕਮਰਾ, ਮੈਨੂੰ ਉਮੀਦ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਕਿ ਉਹ ਸ਼ਾਇਦ ਵੀ ਉਹ ਛੁੱਟੀ ਉਹ ਦਿਨ ਵੀ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਕਰਦੇ ਹੋਣਗੇ। ਕਈ ਪਰਿਵਾਰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਛੁੱਟੀ ਉਹ ਦਿਨ ਕਿਉਂ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਕਰਕੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਨੇ ਆਰਾਮ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਆਰਾਮ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਤੁਸੀਂ ਕਿਉਂ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਛੁੱਟੀ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਬਾਬਾ ਜੀ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਕਰੋ? ਫਿਰ ਇਹ ਵੀ ਕਰਿਆ ਕਰੋ ਨਾ ਕਿ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦੀ ਡਿਊਟੀ 8 ਘੰਟੇ ਲਗਾ ਦਿਓ, 8 ਘੰਟੇ ਦੇ ਬਾਅਦ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਤੁਹਾਡੇ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਨਾ ਕਰਨ, ਤੁਹਾਡੇ ਸਿਰਫ 8 ਘੰਟੇ ਕਰਨਗੇ, ਬਾਕੀ 16 ਘੰਟੇ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਨਹੀਂ ਕਰਨਗੇ, ਫਿਰ ਤੂੰ ਜਾ ਜਿੱਥੇ ਤੇਰਾ ਕੰਮ ਕਰਨਾ। ਤੇ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਜਿਹੜੇ ਮਹਾਂਪੁਰਖ ਜਿਹੜੇ ਗਿਆਨੀ ਜੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੁਕਮਨਾਮੇ ਫਰਮਾਨ ਇਸ਼ੂ ਕਰਦੇ ਨੇ ਨਾ, ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਸਮਾਜ ਲਈ ਬੜੀ ਅੱਛੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਪਰ ਜਿਹੜੇ ਅਸੀਂ ਜਗਿਆਸੂ ਲੋਕ, ਪਰਿਵਾਰਿਕ ਲੋਕ ਹੈਗੇ, ਉਸ 'ਤੇ ਪਹਿਰਾ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈਗਾ ਆ। ਭਾਵੇਂ ਕੋਈ ਕਲੋਨੀਆਂ ਵਾਲੇ ਕਹਿ ਲਓ, ਕੋਈ ਪਿੰਡ ਦਾ ਮੁਖੀ ਕਹਿ ਲਓ, ਕੋਈ ਇਲਾਕੇ ਦਾ ਮੁਖੀ ਕਹਿ ਲਓ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਈ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਆਮ ਤੌਰ 'ਤੇ ਇਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪੈਰ, ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਹੁਕਮਨਾਮੇ ਹੁੰਦੇ ਪਹਿਰਾ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ ਹੈਗੇ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਐਵੇਂ ਫਿਰ ਐਵੇਂ ਟਾਲ ਦਿੰਦੇ ਨੇ। ਪਰ ਤੁਹਾਡੇ 'ਚ ਜਗਿਆਸੂ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸੰਗਤ ਦੇ 'ਚ ਆਏ ਹੋ, ਅੱਜ ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ ਦਾ ਸਾਜਨਾ ਦਿਵਸ ਮਨਾਉਣਾ ਹੈਗਾ ਆ, ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਅਸੀਂ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਤਾਂ ਪੂਰਾ ਸਤਿਕਾਰ ਕਰਨਾ ਸੀ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਿੱਖ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈਗਾ ਗੁਰੂ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦਾ, ਅਤੇ ਇਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅਸੀਂ ਪੂਰਾ ਸਤਿਕਾਰ ਕਰਨਾ ਹੈਗਾ ਆ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਮੌਸਮ ਦੇ ਲਿਹਾਜ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਰੁਮਾਲੇ ਬਦਲੀ ਕਰਨੇ, ਜੋ ਕਿ ਬਾਬਾ ਨੰਦ ਸਿੰਘ ਦੀ ਮਰਿਆਦਾ ਸੀਗੀ ਕਿ ਗਰਮੀਆਂ ਦੇ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨੇ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਸਿਰ 'ਤੇ ਚੁੱਕ ਕੇ ਅਤੇ ਬਾਹਰ ਹਵਾਵਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਾਤ ਨੂੰ ਘੁੰਮਣਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ। ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਮੇਰੇ ਸਰੀਰ ਨੂੰ ਗਰਮੀ ਲੱਗਦੀ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਨੂੰ ਗਰਮੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੀ, ਅਤੇ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੂੰ ਸਿਰ 'ਤੇ ਚੁੱਕ ਕੇ ਹਵਾਵਾਂ ਕਰਨਗੇ, ਔਰ ਫਿਰ ਉਹ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨਗੇ। ਕਦੀ ਵੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਸੰਗਤ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਸੀ ਬੈਠਦੇ ਮਹਾਂਪੁਰਖ, ਬਾਬਾ ਆਨੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਨਾਨਕ ਸਿੰਘ ਕਲੇਰਾਂ ਵਾਲੇ ਮਹਾਂਪੁਰਖ ਕਦੇ ਵੀ ਸੰਗਤ ਤੋਂ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪੜ੍ਹਦੇ। ਉਹ ਜ਼ਮੀਨ 'ਚ ਟੋਇਆ ਪੁੱਟ ਕੇ ਬੈਠਦੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਵੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਸੰਗਤ ਦੇ ਲਾਇਕ ਨਹੀਂ ਬੈਠਣ ਨੂੰ। ਮਾਫ਼ ਕਰਨਾ, ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਬਾਬੇ ਨੇ, ਜਦ ਤੱਕ ਕੋਣ ਦੇ ਨਾਮ ਦੇ ਅੱਗੇ ਬਾਬਾ ਨਾ ਲਿਖੋ ਤਾਂ ਸ਼ਾਇਦ ਉਹ ਤਲਵਾਰ ਵੀ ਕੱਢ ਲੈਣਗੇ, ਸ਼ਾਇਦ ਉਹ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਵੀ ਭੜਕ ਜਾਣਗੇ ਕਿ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਨਾਂ ਦੇ ਅੱਗੇ ਤਾਂ ਬਾਬਾ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਲਿਖਿਆ ਹੈਗਾ। ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਗੁੰਮਰਾਹਾਂ ਤੋਂ ਵੀ ਬਚਣਾ ਹੈਗਾ, ਮਾੜੇ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ, ਪਰ ਇਹੋ ਜਿਹੜੇ ਗੁੰਮਰਾਹ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬਚ ਕੇ ਵੀ ਰਹਿਣਾ ਸੀ, ਔਰ ਬਚਿਆ ਕਦੋਂ? ਤੇਰੇ ਆਪਣੇ ਕਰਮ ਤੈਨੂੰ ਪਹਿਚਾਣਗੇ। ਜਦੋਂ ਤੂੰ ਆਪ ਸੱਚਾ ਸੁੱਚਾ ਹੋਵੇਂਗਾ, ਉਹ ਸੱਚਾ ਸੁੱਚਾ ਤਾਂ ਹੀ ਬਣ ਸਕੇਗਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਤੂੰ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹੇਗਾ, ਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਤੂੰ ਉਸ 'ਤੇ ਅਮਲ ਕਰੇਗਾ। ਕਿਉਂਕਿ ਦਾਸ ਦੇ ਬਚਨ ਬੜੇ ਕੌੜੇ ਨੇ ਪਰ ਇੱਕ ਜੀਵਨ ਤੁਹਾਡੇ ਤਬਦੀਲ ਲਿਆ ਦੇਣਗੇ। ਜਾਂ ਤਾਂ ਤੂੰ ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ ਦਾ ਸਾਜਨਾ ਦਿਵਸ ਨਾ ਮਨਾ, ਅਤੇ ਜਾਂ ਤੂੰ ਫਿਰ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਬਾਣੀ ਦਾ ਆਧਾਰ ਰੱਖ ਆਪਣੇ ਵਿੱਚ, ਫਿਰ ਤੇਰੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਕਿਤਨਾ ਆਏਗਾ। ਤਾਂ ਇਹ ਬਾਣੀ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ, ਜਨਮ ਜਨਮ ਕਾ ਵਿਛੜਿਆ ਮਿਲਿਆ, ਸਾਧ ਕਿਰਪਾ ਤੇ ਸੁੱਕਾ ਹਰਿਆ। ਸਾਧ ਬੈਠੇ ਨੇ ਜਿਹਨਾਂ ਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼, ਜਿਹਨਾਂ ਦੀ ਬਦੌਲਤ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਹੈਗੇ ਹੋ, ਕਿ ਜਨਮਾਂ ਜਨਮਾਂਤਰ ਨੂੰ ਸਾਡੀ ਆਤਮਾ ਜਿਹੜੀ ਪਟਕਦੀ ਪਈ ਹੈਗੀ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੰਨੀ ਜੂਨ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਪਟਕ ਕੇ ਆਏ ਹੈਗੇ ਹਾਂ। ਕਈ ਵਾਰੀ ਦਾਸ ਨਾ ਸ਼ੰਕਾ ਕਰਦਾ ਕਿ 84 ਲੱਖ ਜੂਨ ਦੇ ਲਈ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ 'ਚ ਲਿਖਿਆ ਹੈਗਾ ਆ ਕਿ ਤੈਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਮਨੁੱਖੀ ਜਾਨਾਮਾ ਮਿਲਿਆ ਹੈਗਾ ਕਿ ਜਨਮ ਜਨਮ ਕਾ ਵਿਛੜਾ ਮਿਲਿਆ, ਸਾਧ ਕਿਰਪਾ ਤੇ ਸੁੱਕਾ ਹਰਿਆ। ਸੁੱਕਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਤੇਰਾ ਮਨ ਕਠੋਰ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀਗਾ, ਤੂੰ ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਨੂੰ ਭੁੱਲ ਗਿਆ ਸੀਗਾ, ਤੂੰ ਦੂਜਿਆਂ 'ਤੇ ਜ਼ੁਲਮ ਕਰਦਾ ਸੀਗਾ, ਤਸੀਹਾ ਦਿੰਦਾ ਸੀਗਾ, ਦੂਸਰਾ ਤੂੰ ਨੀਵਾਂ ਸਮਝਦਾ ਸੀ, ਆਪਣੇ ਉੱਚਾ ਸਮਝਦਾ ਸੀਗਾ।
वो तेरा कहेगा कि तेरा मन जरा पवित्र हो गया, तेरी आत्मा पवित्र हो गई, तेरी आत्मा रंगी गई उस नाम दे विच, ताँ जन्म जन्म का विछड़ा मिलिया। मिलिया मतलब कि मैं प्राप्त हो गया प्रभु चरण की, मैं प्रीत आ गई मेरे मन दे विच, मेरे अंदर प्रीत आ गई। कदों कि जदों मैं खालसा पंथ साजिया बनाया, अपने आप मैं खालसा बनाया, मैं उस खालसा का इकट्ठ रखिया, मैं गुरु नानक की बाणी का वो टासरा रखिया अपने मन दे विच, तां मेरा खालसा पंथ का अज कल गया वाले जो खालसा पंथ साजिया है मनाया, तो ही मेरा प्रवान होगा कि जो मेरा मन कह के जन्म जन्म का विछड़िया मिलिया साध कृपा ते सूखा हारिया। साध कहते ने संत, साध कहते ने संगत, साध कहते ने गुरु, साध कहते ने प्रकाश, साध कहते ने ज्ञान अंजन कहते ने। किसी भी नाम से ना तू लै ला, पर लैना तू अपने अंदरों सुधारना है, अपने अंदरों बनाना है। ता बाणी कहते कि साध कृपा ते सूखा हरिया, क्यों के पेटत संग पाव ब्रह्म चित आया, संगत करद संतोख मन पाया, संत है चरण माथो मेरे पौत, अनक बार संत है डंडौत, अनक बार संत है डंडौत। मैं ए संतन ए संगत नु कि मैं जो प्रभु परमात्मा दा मिलाप कीता पेटत, जो मैं संगत ना मैं प्रभु परमात्मा ने भेट किया, अपने परमात्मा के ना रंग रंगया, तो क्योंकि पावरम चित आया पेटत संघ, संघ मतलब मैं संगत की, भले मनुख ने संगत की, तो की होया कि मेरे चित्त दे विच प्रभु परमात्मा का वास होया आके, तो नाल की हो गया कि मेरे अंदर संतोख आया, ये बाहरों आया, ये ज्ञान आया, ये प्रकाश आया मेरे अंदर। तो बाणी कहते कि संत है चरण माथो मेरे पाओ, तो अनक बार संत है डंडौत, डंडौत कहते ने डंडे तरह लंबे होके, क्यों कल की तरह पिता ने क्या है ना कि खंडे बाटे तो असं अमृत पीना है, तो फिर असं नाल जो पीना भी तो फिर वो असं अमल भी करना है, उस मार्ग से भी चलना है। ते संत चलेंगे कि मन संतन के बलिहारी, जाकी उठ गई सुख पाया रखे कृपा तारी, ए बैठे ने कृपा तारी, कृपा करने वाले मेरे बख्शिशार बैठे ने संगत दे विच। प्यारी साध संगत जी गल दा जरूर तवज्जो देना कि कोई ना कोई आत्मा ऐसी बैठी है किसी दे विच बैठी हुई है कि जेदे रंग दे ना तेरा जीवन सुधरेगा, तेरा जीवन बदलेगा। प्रभु परमात्मा साढ़े दूर नहीं है, ता ही दस पेट ते संघ पार ब्रह्म चित आया, संगत कर संतोख मन पाया, क्यों तू संगत कीती। तेरा मन कहता है कि हम संतन की रेन पे हैं, हम संतन की शरण, संत हमारी ओसानी, संत हमारा गहना है, मेरा श्रृंगार गहना है, मेरी संगत बैठी है ना, ये मेरा श्रृंगार हैगा, ये मेरी सजावट हैगी। क्योंकि बाणी जितने असं पढ़ा आत्मक आनंद आएगा, सानू खुशियां मिलनगियां, परोपकारी जीवन बनेगा, ये हैगा तेरा गहना। एक गहना तुसी वो भी कहोगे कि 22 कैरेट का है, 24 कैरेट का है, 18 कैरेट का, किन्ना खोट है, किन्ना मिलावट हैगी। पर खालसे दे सोने दे विच, खालसे दे गहने दे विच कोई मिलावट नहीं हैगी। देख लो कश्मीर दे विच जदों भाप कुदरत का पाना होया है, कितने ऑस्ट्रेलिया का सिख बैठा है, कितने कैनेडा से सिख बैठा, कितने सात समुद्र सिख बैठा पार बैठा है। और सिखा फौज ने कहा, भारतीय फौज ने कहा, हिंदुस्तानी फौज ने कहा कि तुसी उत्थे लंगर बना के भेजो रोज 1 लख प्राणी नू, और 10 अपने निजी ख्याल नाल कहेगा, जो साढ़े वडेरिया ने किया बहुत सत्कार योग है, बड़ी अच्छी गल है। मैं अपने निजी ख्याल नाल कहना हैगा आ कि साढ़े बाघ चंगे ने, उन्होंने दिनों में 10 भी कश्मीर गया हैगा आ, सारा मुआयना किया, सिखा नू मिले, बहुत बुरी हालात से गई सिखा की भी, लोगों की भी, मुसलमाना की भी, और लोगों तो रहन वाले दे ले भी, और रातों रात कुछ घंटे जड़े के तनाट नाल बंदे सगे कंगाल हो गए सके।
इस तरीके जोर पानी कश्मीर दे आया वैली दे पानी आया कि चारों पास पानी पानी और जड़े घर से मिनटा सकिंटा जो घर वे वे घर जो टह गए जो वे वे अपने मिनिस्टर कहने वाले थे वे वे जो अपने होर तैनात कहने वाले थे सकिंटा विकिंटा जा तो वह खत्म हो गए या रुड़ गए। तो यहोजा सिख दे कोल की हैगा आ एक कहना हैगा ते दास दा अपना मन बड़ा गदगद होया कि साढ़े सिख दे आग धार्मिक आगू जड़े सिगे उन्होंने सेवा लई अपने भाग समझ के और आप जी पता कि श्री हरिमंदर साहब जो हम लंगर बनता हैगा आ ये पूरा ऑरगैनिक हैगा एक नैचुरल तरीके बनता हूँ कोई दवाइया पेस्टिसाइड दव या होर किसी तरीके नहीं खाद वगैरह पा के नहीं बनता है रोज़ इतना लंगर बनता है आ एक यदि बख्शिश हैगी है जड़े उतों के प्रबंधक ने तो जड़े दवाइया उ सब्जियां आदि ने दाला वगैरह जो भी आदि ने उन्हें मसाले नहीं पाते। अज दुनिया च बड़ी वड्डी इस चीज़ की लोड़ हैगी है और ये है सेवा लई है हरिमंदर साहब के मुखी अवतार सिंह मक्कर साहब ने उन्होंने उपराले दे नाल जो भी दास विदेशों कभी भी देश विदेशों से गल करता हैरान होंगे ने कि इतना लंगर और बड़ा बनता पे है कुदरत तरीके दे नाल उन्हें दवाइया खाद वगैरह पाते जड़े ने पता नहीं कितनिया बीमारियां पादिया ने पर यह सिख कौम जी मेरे खालसा जोड़ा है योजा कि खालसे ने रखना प्योर खालसे ने करना समाज की भलाई खालसे ने करनी किरत खालसे ने चंगा चंगा काम करने ने खालसे ने देश की रक्षा भी करनी हैगी है जंग के मैदान के जड़ी है कि जो हिंदुस्तान की आजादी हुई हैगी है 70-80% फीसद जड़ी शहीदी हुई हैं सिखा दी हुई ने और दास अपने हिरदे चु कहता है कि सिख इस गलों भागा वाले ने सिख कर्मा वाले ने कभी कभी इंसान अपना भी निजी ख्याल दसदा हैगा आ कि श्रोमणी कमेटी को की लोड़ पई हैगी है कि जाके रोज एक लख बंदे दे रोज़ लंगर असी एयर फ्रेट करिए एयरलिफ्ट करिए क्यों लोड़ पई है। पर दास अपने ख्याल दे नाल कहिंदा हैगा आ कि सिख कौम भागा वाली हैगी है कि दूसरे की मदद करती है जिते को अपनी मदद करनी हैगी है वह समाज की भलाई का सोचता हैगा आ। पर मैं आपके पंजाब के खास करके मैं जवान पीढ़ी अगर बेनती करांगा कि भाई तुम नशिया त्यागो ये जो साड़ी समाज च कुरहता होंदिया पईआं ने और मैं खास करके जड़े विदेशों के बड़े तनाड़ अपने कह के बैठे हुए हैं ना और अपने पिछे बजुर्गों को छड़ गए ने या बजुर्गों का ख्याल नहीं करते इस तो पहरा दो मेरे प्यारे साध संगत। दस एक बार कनेडा गया टोरंटो मिसीसागा विखे तो उत्थे गुरुद्वारे साहब कोई बुजुर्ग सके बैठे हुए थे तो ऐसे दास ने भी प्यार ना फतेह बुलाई कि बाबा जी वाहगुरु जी खालसा वाहगुरु जी की फतेह। तो पता मनु ने की क्या कहता बाबा जी ना कहना गुरमुख प्यारे कह दो तुसी मनु मेरा मन बड़ा गदगद हो थोड़ा मैं शर्मिंदा भी होया क्योंकि दास का तो विचार से कि उन्होंने एक सत्कार के वजो गल करने लिए तो मनु ने बड़ा ताड़ के कहा कि मनु बाबा जी ना कहना अज पंजाब दे साडे च किसी आम बंदे नूं बाबा कहो तो बड़ा खुश हुंदा आ किसे जने भी कह दो पर कहिंदा मैनूं बाबा ना कहना। फिर मैं पुछा वीर जी गुरमुखो किस तरह तुसीं पंजाब तो आए हो किन्ने साल हो गए आ कहिंदा जी मैनूं 5-7 साल हो गए। मैं कहिंदा तुसीं किस तरह आए हो तुहानूं बच्चों ने स्पोंसर कीता होएगा तो मैनूं पता है मेरे कान च हल्के जिहे मैनूं कहिंदा कि गौरी साहब जी जिहड़े बजुर्ग उनकी लड़किया ने स्पोंसर किए ने मतलब जवाई ने या लड़की ने स्पोंसर किए ने लड़कियां व्याह के अपने अपने मतलब मायके तो पंजाब तो कनेडा माइग्रेट कर गई अमेरिका माइग्रेट कर गई जिस तरह भी सीगा क्योंकि वह लड़किया के बुजुर्गों ने पितरा ने गुरु घर सेवा की उनके भाग चंगे वो अज विदेशों चले गई। तो बुजुर्ग मैं कहता कि जड़े बच जड़े बुजुर्ग अपनी बच्चिया के स्पोंसर किए आए ने उन्हें तो बल्ले बल्ले है पर जड़े बजुर्ग अपने लड़किया ने स्पोंसर किए हुए ने उन्होंने पूरा हाल है उन्होंने नरक कह लो कि उन्होंने कैनेडा कह लो उन्होंने अमेरिका कह लो कोई फर्क नहीं कहता उन्होंने तो फिर अपने पिंड चंगे माड़ी मोटी खेती भी हो कुछ भी हो
पर बच्चे भी इस तरह ना कि बच्चे दे दे कि प्यो दे कोल को 10 किले जमीन है, 20 किलो जमीन हैगी है, मेरे बुजुर्ग को फलाना फलाना टिकना हैगा आ, तो जमीना जमुना बेच के फिर जो भी हैगा आ, तो असं अपने बुजुर्गों को संभालीए। जे तो अपने खालसा कहना है तो अपने बुजुर्गों को भी संभालीए। बुजुर्गों तुहाडा प्यार चाहिए, बुजुर्गों को थोड़ी माया नहीं चाहिए। जे बुजुर्ग नूं कोई बीमारी हैगी तो बुजुर्ग का तुसीं देखभाल करो। ये जिहड़े बुजुर्ग चाहे अपने बुजुर्ग ने जां किसे दे बुजुर्ग ने, उहदी जिहड़ी तू सेवा कीती उह तेरी धर्म की कमाई है। तू गुरु नानक दे घर जाके जूठे भांडे ना मांज, पहले अपने बुजुर्ग तेरे जिहड़े घर बीमार बैठे ने उहनां दे जूठे भांडे मांज लै। तू लोक दिखावे दे लई जाके गुरुद्वारे जाके मैं बड़ी सेवा करदा, मैं गुरुद्वारे सेवा दे खंडन नहीं करदा, माफ करना, कह के आ के जग्यासू इस गलों भी शायद शिकायत करनगे। पहले तेरे जिहड़े बुजुर्ग घर बैठे ने तू उन्हां दा ख्याल करना हैगा आ। ता ही तो गुरबाणी कहती कि जन्म जन्म का विछड़िया सद कृपा ते सूखा हरिया, विछड़िया तेनों मिल गया, तेरे अंदर आ गया हैगा आ, क्योंकि तू अज अवतार दिहाड़ा मनाया, तू अज खालसा साजना दिवस मनाया हैगा आ, ते साध कृपा ते सूखा हरिया। जो तेन पता चले ना कि मेरे बुजुर्ग जो पिछे या होर मेरे इलाके के बुजुर्ग या कोई भी होर बीमार बंदा हैगा आ, कोई बेसहारा है जगह, साध कृपा ते सूखा हरिया। क्यों जदों तेरे अंदर जागृति हैगी है, तेरी आत्मा जागती पई हैगी है, तो तेरा जड़ा भी काम होएगा, तेरा काम होगा धार्मिक होएगा, क्यों तेरे अंदर वीर रस हैगा है, तेरे अंदर फिर उनको पराया पानी हैगा, तेरे अंदर कोई ओपरा पानी हैगा, तेरा अपनापन हैगा है, तेन कोई ओपरा लगेगा ही नहीं। बेसर गई सब दात पराई, जब ते सह संगत में पाई, ना कोई बैरी नहीं बिगाना, सगल संग हमको बनी आई। मनु को पराया नहीं हैगा, कन्हैया जी नू कोई भरा दिशा से, वो जंग के मैदान च की मुसलमान की सी फौजा सीधा फटड़ सीगा या खालसा सीगा, हूँ सारे अपने लगते सीगे। तो तेरी दृष्टि जड़ी होगी हर वेले साध कृपा ते सूखा हरिया, पर कदों के सुमत पाए नाम त्याए गुरमुख हो मेला जियो। सुमत कहते हैं कि चंगी मत, ते चंगी मत कड़ी हैगी है, ये मिलती है श्रेष्ठ मत गुरु के कोलों मिलती हैगी है, ते मनु सुमत पाए मनु मत चंगी मिल गई हैगी है। जदों मनु चंगी मत मिले, क्योंकि सुमत पाए नाम त्याए गुरमुख हो मेला जियो। भाई सुरेंद्र सिंह गौरी जी दुबई वाले मुख सेवादार गुरुद्वारा वाहिगुरु निवास नानकसर हरकृष्ण नगर पश्चिम विहार नवी दिल्ली, जिथे जरूरतमंद बच्चों नूं फ्री पढ़ाई लिखाई सिलाई कढ़ाई दी सिक्ख्या दे रहे ने, उत्थे लोड़वंद गरीब परिवार दीआं बच्चियां दी शादी लई भी अपना वडमुला योगदान दे रहे ने। रोज मतलब भी टीवी दे बैठा सुनता सी इन्हां दी कथा कथा सुनता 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 इन्हां दा मैं नंबर वेखदा रहा मतलब भी मैं ध्यान रखदा रहा इन्हां दी मतलब कथा वाल समाज वाल जदों इन्हां ने मैंने वेख्या मतलब भी समाज दी मदद करदे आए फिर मैं इन्हां नूं मतलब कहा भी हो सकदा मेरी इह मदद कर सकण फिर मैं इन्हां दा नंबर नोट करके इन्हां दा मैं सिर सुख ते जा के मैं दुकान ते अपनी ते जा के नंबर इन्हों किया इन्होंने कहा भी मैनू फोटो भेजो अपनी फोटो भेजी मैं तो फिर इन्होंने कहा भी हाँ ठीक है मैं कुछ ना कुछ तुहाडी मदद जरूर करांगा तो फिर इन्होंने मैनू 5-7 दिन 10 दिन बाद मैंने 11,000 रुपया कलाया 11,000 तो बाद फिर इन्होंने फिर 5,000 रुपया कलाया हफ्ते बाद 5,000 रुपया कलाया फिर हफ्ते बाद 5,000 रुपया कलाया तो इन्होंने नाल कनैक्ट करता रहा मतलब इन्होंने मैं पुछते भी रहे भी मतलब भी जे किसी चीज़ की लोड़ हो दसना तो घबरा नहीं किसी गल तो इतों तक मतलब मैं पहुंचा तो मेरी बहुत ज़्यादा मदद की।